हेलो गाइस, ये माइकॉम का P645 रिले है। आज हम इसको कैसे हैंडलिंग करते हैं बेसिकली, और इसका कैसे प्रोग्राम राइट करना है ये हम लोग देखेंगे। तो हमने RS-232 USB पोर्ट से रिले को कनेक्ट किया है सिस्टम के पीसी के साथ, जो कि हमारा प्रोग्राम रेडी है। हमने वो फाइल भी ओपन करके रखा है। यह माइकॉम का S1 एजाइल ये सॉफ्टवेयर यूज़ करना है इसके लिए। यहाँ पहले कनेक्शन हम चेक करेंगे, टेस्ट कनेक्शन। तो यस करना है, ठीक है। ये हमारा कनेक्शन सक्सेस हो गया है। रोज़ यहाँ से हमको राइट क्लिक करके बस इस फाइल को सेंड कर देना है। यह पूछेगा कौन सा सेटिंग हमको भेजना है। वो सेटिंग और उसका ग्रुप 1 की सेटिंग, उसको हम क्लिक कर रहे हैं। सेंड, जैसे हम सेंड बटन दबाएंगे यहाँ प्रोसेस हो रहा है अभी, ठीक है। अभी पासवर्ड के लिए पूछ, इसके लिए पासवर्ड है 4 टाइम कैपिटल A, ठीक है। इसको ओके कर देना है। अभी सेटिंग इंस्टॉलेशन प्रोसेस हो रहा है। इसको 2 मिनट तक टाइम लेगा ये पूरा इंस्टॉलेशन होने के लिए, तब तक वेट करते हैं। और ये प्रोग्राम पूरा राइट होने के बाद, सक्सेस होने के बाद यहाँ आ जाएगा ऑपरेशन सक्सेस, ओके। इस प्रोग्राम में हमने वोल्टेज प्रोटेक्शन लिया है और डिफरेंशियल प्रोटेक्शन है हमारा 5 वाइंडिंग का, 1 HV और 4 LV। तो हम देखेंगे इसको कैसे हैंडल करते हैं। तो ये 4 कीज़ है। इसका डाउन की प्रेस करने के बाद मेनू आएगा, इसमें फिर राइट की प्रेस करने के लिए डाउन हो जाएगा। नेक्स्ट मेनू का नेक्स्ट देखने के लिए हमको राइट की प्रेस करना है। व्यू रिकॉर्ड मेजरमेंट 1 2 3। मेजरमेंट 1 में हमको वोल्टेज का करंट और वोल्टेज मिल जाएगा। ये करंट है फेज़ B का, फेज़ C का, मतलब R/B सेम। 3rd वाइंडिंग का, 4 वाइंडिंग का, 5th वाइंडिंग का, ठीक है। ये HV का करंट है। नीचे जाएंगे तो वैसे ही न्यूट्रल का करंट आएगा, ये I0। फिर नीचे जाओगे तो ये वोल्टेज मिल जाएगा आपको, ये VABN, VAN, VBN सिंगल फेज़ का वोल्टेज है और इसका फेज़ एंगल है। फिर नेक्स्ट जाओगे तो डेट टाइम कॉन्फ़िगरेशन है सेम। कॉन्फ़िगरेशन में आपको जाओगे तो यहाँ से आप सेट कर पाओगे कि कौन सा प्रोटेक्शन इनेबल रखना है, कौन सा डिसेबल रखना है। अभी हमारा डिफरेंशियल प्रोटेक्शन इनेबल है। इसको हम अभी बहुत सारा LEDs आ गया है ट्रिप का वगैरह, तो हम इसको डिसेबल कर देते हैं, क्योंकि हमारा इसके लिए पासवर्ड पूछेगा। 4 टाइम्स A पासवर्ड डालना है, ओके प्रेस करना है। नेक्स्ट इसको एडिट मोड आ जाएगा, इसको डिसेबल कर देते हैं। फिर REF प्रोटेक्शन रिस्ट्रिक्टेड एयरपोर्ट ओवर करंट डिसेबल है, पूरा डिसेबल रखते हैं अभी, क्योंकि हम लोग टेस्ट नहीं करेंगे अभी। ओवर फ्लक्सिंग डिसेबल है, ओके। वोल्टेज प्रोटेक्शन इसको भी डिसेबल कर देते हैं अभी के लिए, ठीक है। सुपरविज़न है VTFS फेलियर का, ठीक है, ये भी डिसेबल कर देते हैं, ठीक है। अभी इसका सेव के लिए C दबा के बाहर आना है, क्लियर करके। इधर पूछेगा सेव के लिए एंटर टू लॉग आउट और क्लियर टू कैंसिल, ठीक है। एंटर करने लॉग आउट करना है, सेव हो जाएगी सेटिंग। फिर डाउन बटन। अभी ये पूरा सेव होने के बाद हमने F10 बटन फंक्शन की क्लियर के लिए दिया है पूरा, तो ये LEDs पूरी क्लियर हो जाएंगी, ओके। पूरा LED चला गया अभी, जो भी फॉल्ट आ रहा था, मतलब कोई सप्लाई नहीं थी, इसके लिए फॉल्ट दिखा रहे थे हमको, ठीक है। फिर उसके बाद CT/VT रेशो डालना है, 33 kV 110 से कंट्री 33 110, ओके। नेक्स्ट आपका रिकॉर्ड कंट्रोल, डिस्टर्बेंस रिकॉर्डर, मेजरमेंट सेटअप, ठीक है। कम्युनिकेशन, कमीशन टेस्ट। कमीशन टेस्ट में आप इसका पूरा इनपुट आउटपुट का स्टेटस देख पाओगे,
ये ऑटो इनपुट स्टेटस है, 16 इनपुट है और आउटपुट स्टेटस है। इसका फर्स्ट इनपुट आपका यहाँ से स्टार्ट होता है, फर्स्ट सेकंड तो 16। ओके, हमारा अभी सेकंड और 16 इनपुट हाई है, इसके लिए 1 1 आ रहा है, बाकी सब लो है तो 0 आ रहा है। ठीक है, इसमें आप पूरा टेस्ट भी कर पाओगे। ठीक है, नेक्स्ट कम ऑप्टो कॉन्फ़िगरेशन, कंट्रोल इनपुट, फंक्शन की सिक्योरिटी कन्फ्यूजन, यूज़र अलार्म। ओके, इतना ही। अगर कोई फॉल्ट आता है तो आप यहाँ से भी पेज बटन दबा के देख पाओगे, कोई फॉल्ट रिकॉर्ड नहीं है। फॉल्ट एक्सटर्नल टाइप अलार्म आ रहा है यहाँ पे, तो इसको क्लियर करोगे तो ओके बटन दबाना है। तो ये आपको पासवर्ड पूछेगा, तो इसको ओके करोगे तो अलार्म चला गया। थैंक यू। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।